भाई का कमेंट्स आया हुआ था जो कि इरफान खान, तो उन्होंने कहा है कि भाई अपना नंबर ऐड कर दिया करें ताकि हमें तसल्ली होगी और हम आपसे मशवरा कोई लेना चाहें तो वो मशवरा भी ले सकें। तो इरफान भाई को मैं बताना चाहूँगा कि नंबर जो है वो पिछली जो फार सेल वाली वीडियो है उनमें भी नंबर मैं अपना ऐड कर देता हूँ, लेकिन उधर से आप नंबर वीडियो में नंबर होता है कि मैं बोल के नंबर बता देता हूँ। तो इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में भी अपने भाइयों को नंबर ज़रूर बताऊंगा, इरफान भाई भी नोट कर लेंगे नंबर। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अदनान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अल रहमान गोट फार्म। दोस्तों आज हाजिर हुए हैं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों के लिए एक और बकरी लेके आए हैं जो कि है फॉर सेल, और दोस्तों को उसकी मुकम्मल तफसीलात भी बताएंगे और दिखाएंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये बकरी है, माशाल्लाह इसके नीचे दो बच्चे हैं और बिल्कुल प्योर राजनपुरी है जिसे कहते हैं गुलाबी। तो आपको मैं इसका मुकम्मल ही विज़िट करवाऊंगा, दिखाऊंगा कि इसकी क्या सूरत हाल है और क्या इसकी प्राइस है। तो दोस्तों को माशाल्लाह जो भाई चैनल पे नहीं है तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे, बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो दोस्तों ये बकरी है राजनपुरी और ये इसके दो बच्चे हैं जो लेली और लेला है। तो दोस्तों ये है फॉर सेल। तो दोस्तों इसके कान भी आप चेक कर सकते हैं और बाकी इसकी मुकम्मल तफसील बताऊंगा अपने भाइयों को। दोस्तों इसका पूंछ आप चेक करें और मैं बताता रहता हूं कि आपने शायद पिछली वीडियो में भी देखा होगा, चेक किया होगा कि मैंने अपने भाइयों को बताया है कि सबसे अहम चीज़ें जो है ना वो हैं चार। तो मैं दोस्तों को वो भी बताऊंगा वो कौन कौन सी है। दोस्तों नंबर वन, पहले तो आपने उसकी टांगें और चड्डा चेक करना है कि कैसे सूरत हाल और क्या निज़ाम का होता है। तो उसके अलावा आपने नंबर दो, उसके कान आपने चेक करने हैं, जैसे कि ये आपको कान मैं इसके दिखा रहा हूँ। नंबर तीन नकोड़ा, नकोड़ा। नंबर चार इसकी पाँच यानी कि लंबान। ये चार चीज़ें दोस्तों बहुत ही अहम और बहुत ही ख़ास होती हैं जो बकरियों के लिए होती हैं कि बंदा विज़िट करके वो ख़रीदे तो ख़रीद सकता है। तो दोस्तों ये मैं मुकम्मल बकरी की तारीफ़ भी माशाल्लाह कर रहा हूँ और अपने भाइयों को भी दिखा रहा हूँ माशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से जो भाई लेना चाहे तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। भाई का कमेंट्स आया हुआ था जो कि इरफान खान, तो उन्होंने कहा है कि भाई अपना नंबर ऐड कर दिया करें ताकि हमें तसल्ली होगी और हम आपसे मशवरा कोई लेना चाहें तो वो मशवरा भी ले सकें। तो इरफान भाई को मैं बताना चाहूँगा कि नंबर जो है वो पिछली जो फार सेल वाली वीडियो है उनमें भी नंबर मैं अपना ऐड कर देता हूँ, लेकिन उधर से आप नंबर वीडियो में नंबर होता है कि मैं बोल के नंबर बता देता हूँ। तो इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में भी अपने भाइयों को नंबर ज़रूर बताऊंगा, इरफान भाई भी नोट कर लेंगे नंबर। तो दोस्तों नंबर है 0300069517। दोस्तों ये नंबर मेरा है, तो एक बार दोबारा भी मैं अपने भाइयों को ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों चैनल के साथ साथ माशाल्लाह बकरियां भी आप चेक करते रहें। जो भाई लेना चाहे तो वो हमसे बिलाइजक रब्ता कर सकता है माशाल्लाह। मौके पे देंगे, कार्गो की भी सहूलत है, कार्गो का जो रिचार्ज होता है वो मेरे भाइयों का खुद का होगा और पैसे सेंड करेंगे। तो अगर कहीं भेजनी है जहाँ से भी आप मंगवाएं, ज़िला भावलपुर, आप जहाँ भी रहें जहाँ से भी मंगवाएं तो अपने भाइयों को वहीं की सहूलत वहाँ पहुँचेगी।
تو اس سے پہلے جو چیز ہوگی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہی چیز ہی دیں گے اپنے بھائیوں کو، جو چیز ویڈیو میں دکھائیں گے۔ جو بھائی لینا چاہے جب لینے کے لیے رابطہ کرے گا، پیسے آ جائیں گے تو ہم اپنے بھائیوں کو کارگو جیسے کروائیں گے تو ویڈیو کال کے ساتھ اپنے بھائیوں کو دکھا کے وہ کا کارگو کروائیں گے۔ تو دوستو نمبر 2 دوبارہ میں اپنا نمبر بتا دیتا ہوں، 03000695170۔ دوستو یہ نمبر ہے، انشاءاللہ میں اپنے بھائیوں کے لیے اچھی انفارمیشن اور اچھی بکریاں لے کے ملتا رہوں گا۔ جو بھائی مشورہ لینا چاہے تو وہ میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے اور میں اپنے بھائیوں کو انشاءاللہ بہت ہی مفید مشورہ دوں گا۔ تو اس کے علاوہ انشاءاللہ ماشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ میرے بھائیوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ اب دیں آپ اپنے بھائی محمد عدنان کو اجازت، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔